Praise the Lord, my dear brothers and sisters. Welcome to the first word, your weekly start with scripture. The word of God for this week is from Psalms chapter 125, वर्सेस 1 and 2। मेरे अजीज़, इस हफ्ते के लिए वो खुदा का वचन, खुदा का कलाम जहाँ से लिया गया है वो है ज़बूर भजन संहिता, उसका 125वां अध्याय, उसकी पहली और दूसरी आयत, जहाँ पर इस प्रकार से लिखा है। जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वे सिय्योन पर्वत के समान हैं जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है। जिस प्रकार यरूशलेम के चारों ओर पहाड़ हैं उसी प्रकार यहोवा अपनी प्रजा के चारों ओर अब से लेकर सर्वदा तक बना रहेगा। Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which is unshakable and endures forever. Just as mountains surround Jerusalem, God surrounds his people both now and forever. मेरे अजीज़ों, पिछले हफ्ते में हो तो आपने और मैंने देखा, खुदा का कलाम कहता है कि जब मुझे डर लगेगा तब मैं यहोवा पर भरोसा रखूंगा। और इस हफ्ते में होते हुए परमेश्वर अपने कलाम के जरिए आपको और मुझे बताना चाहता है कि जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वो सिय्योन पर्वत के समान है जो कभी टलता नहीं वरन सदा बना रहता है। हाँ मेरे अजीज़ों, जब आपने और मैंने परमेश्वर पर भरोसा कर लिया है, जब आप और मैं उस पर भरोसा करके चल रहे हैं, तो बड़ी से बड़ी परेशानी क्यों ना आ जाए, आपको ऐसा लगे कि सच में आपकी और मेरी पूरी ज़िंदगी हिल गई है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको और मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि आप और मैं सिय्योन पर्वत के समान हैं। वी आर लाइक माउंट ज़ायन एंड नथिंग कैन शेक अस, हालेलुया, बिकॉज आवर ट्रस्ट इज इन द लॉर्ड। I want to tell you that life may throw situations, challenges, uncertainties that we never even expected. But when our trust is in the Lord, then we'll be like Mount Zion that can never be shaken. मेरे अजीज़ों, आपको और मुझे बड़ी से बड़ी परेशानी भी हिला नहीं पाएगी, सिर्फ खुदा पर भरोसा रखकर चलना है। And there's an even greater promise, and that is when we trust in the Lord will surround us, He will protect us। वो परमेश्वर आपके और मेरे चारों ओर अब से लेकर सर्वदा तक बना रहेगा। He will encircle you and me from every side। So this week, just keep trusting in Lord and keep growing spiritually. May God bless each and every one of us. Praise the Lord.